अभी एक खबर आई है, जिम जिंदा है। इम्पॉसिबल। जिम तो उस मिशन में। कबीर, मैंने तुमसे एक बात छुपाई थी। सच ये है कि हमने जिम और उसकी बीवी को बचाने की कोशिश भी नहीं की। हमारी टीम ने आतंकवादियों की जरूरतों को पूरा करने से इनकार कर दिया। उन्होंने जिम और उसकी बीवी की जान के लिए 10 करोड़ मांगे, पर हम टेररिस्ट से नेगोशिएट नहीं करते। आपने मुझसे इतना बड़ा सच छुपाया कर्नल लूथरा, और बात रही जिम की, इतने बड़े हादसे के बाद आप क्या उम्मीद कर सकते हैं कि वो आके तुमसे पूछे ऐसा क्यों किया मेरे साथ? उसने उसका परिवार खोया है, देश से उसका विश्वास भी।